not just commercial people, like commercial music for Bollywood people or Telugu music for South people. I want to make music where everybody can listen to a single track and connect to it. That's my aim to False Company. अगर म्यूजिक की बात आती है बहुत सारा, जैसे आपने कहा कि अलग अलग टाइप का आप म्यूजिक बनाना चाहते हो, तो ऑडियंस क्या एक्सपेक्ट कर सकती है इनबॉक्स म्यूजिक? ऑडियंस कैन एक्सपेक्ट एवरी जॉनर दैट एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड, फ्रॉम हिप हॉप, रैप, R&B, सोल म्यूजिक, साउथ इंडियन म्यूजिक, इंडियन म्यूजिक, एवरीथिंग. वी आर गोना कवर एवरीथिंग. देयर इज एन ट्रेंड ऑफ रिक्रिएशन, सो आर यू फोकसिंग ऑन दैट ऑल्सो और यू आर ओनली इनटू ओरिजिनल म्यूजिक? नो, आई बिलीव दैट we have created enough tracks which have been remade and remixed for everybody to listen. I think my aim is to create something which is more original and which people haven't listened till now. There are so many music companies like T-Series, Z-Music, Sony Music. So how you are different from them? Like I said before, I want to make soul music. Soul music is something which connects to everybody. Like you hear a melody and you're just like, okay, this is catchy, I like this. So I want to make something like that, not just ke, okay, that beat's funky, I listen to it, but it has no meaning to it. We know that you've been researching on music for a very long time now. What was your motivation behind it? Like, what made you do this venture? The artists that I listen to have inspired me all my life to get into music. Like, I've learned guitar, keyboard, piano, every instrument that I could get my hands on. Even I've tried singing, so there was this thing between me and the artists that I listened to. They inspired me to create this company. My dad had inspired me to create this company because of his vision for business and music and his love for his music. That has motivated me. If we talk about music, with whom you are collaborating with, which musician? Right now, I'm looking at new artists. I'm looking for new artists and not just singers. But I'm looking for music directors, music composers, music producers, programmers, people who can direct my music videos, and good actors, live instrument players, like players like who plays sarangi, tabla, and all the lost instruments. So, which is your upcoming project, which is coming? Right now, I'm focusing on more romantic side because I'm more into that. So first I want to start my company with something soft, smooth, which people would listen to on a rainy day, on a sunny day, and have a good day. Any song in pipeline? Yeah, we have 3-4 songs, and you'll get to know about that later on. Imran, your father, Mr. Sajid Qureshi, is a renowned producer. He's already in Box Pictures, he's doing wonderfully well. So what is the guidance? I'm sure, a father always guides his son, but here it's like, he's totally, he knows that you're an entrepreneur yourself and you have the knowledge of music. So what's been the whole conversation in terms of that, guiding you, helping you? How has it been? My dad gave me this one tip. He said, make what you want to, not what others want to listen. Make music that you would love to listen, not others want to listen. Because it's your taste that will connect to everybody. That is the one tip, and then he just, from childhood, he has explained me how to do business, how to handle my staff, and all the rules and regulation of a business, which are slightly different from other corporate companies or music companies. But yeah, that has taught me that. So what is the first venture that we see from Inbox Music now? When are you planning to go full-fledged out? In next month, we're planning to make my YouTube channel and a website where we'll upload one song a week. My aim is to provide quality, not just quantity. Like even if I'm able to like produce and upload five songs a month, I'm happy with it. I don't want to rush my channel, put just like normal stuff on it. Like give good quality content. So in terms of music, man, who do you follow? What is the kind of music that there's always a role model for every musician. Yes. And you're a musician yourself, that's the best part. You know, being in music, it's not just business, but it's your passion. Yeah. So what's the kind of music that you follow, or you would want your music label to be such? I listen to all kind of music, from South Indian Sid Sriram to I would say Russ, The Weeknd, and a lot of people. But yeah, Weeknd, Kanye West, to Sid Sriram and A.R. Rahman,
all these people have really inspired me. So we also see a lot of Bollywood music coming from Inbox music. Yeah, soon. Yeah, that's going to happen. Thank you so much. Ariankur. म्यूजिशियन जब ललित सर सबसे पहले तो इनबॉक्स पिक्चर एक नया प्लेटफॉर्म आ रहा है म्यूजिक के लिए कितनी खुशी होती है एज अ म्यूजिशियन बहुत ही खुशी की बात है और हमेशा एक अच्छी चीज़ है जब कोई एक नई म्यूज़िक कंपनी है लॉन्च होती है और नए लोगों को चांस देगी ये म्यूज़िक कंपनी और म्यूज़िक में नए लोगों के साथ काम ही नहीं करेगी बट के नए गानों को प्रमोट करेगी और एक अच्छा एवेन्यू बन जाता है काफ़ी सारी कंपनियाँ आई हैं और इनबॉक्स भी एक आज ही अनाउंस हुई है और कुरेशी जी ने इसको लॉन्च किया है आई विश हिम ऑल द बेस्ट और आई एम श्योर कि इनका जो प्रोडक्शन हाउस होगा ये भी अच्छा काम करेगा अच्छी पिक्चरें बनाएंगे ये और अच्छा म्यूज़िक करेंगे तो द मोर द मैरियर बहुत अच्छी बात है कि ये कंपनी लॉन्च हो रही है और इसमें कई लोग अपना म्यूज़िक करेंगे और अच्छी बात है कहा जा रहा है कि ज़्यादातर ओरिजिनल म्यूज़िक पे काम किया जाएगा इसमें ना कि रीमेक पर तो हाँ. क्या ख्याल है सर इस पर आपका हाँ इनबॉक्स में देखिए ओरिजिनल म्यूज़िक में ही काम कर रहे हैं जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि कितना आदमी रिमिक्स सुनेगा आजकल आप हर पिक्चर जो देखेंगे उसमें एक ना एक पुराना गाना ही 90s का या 80s का या 2000 का रिमिक्स होके आ जाता है या उससे भी पुराना आ जाता है तो जो नए लोग हैं उनको मौका भी नहीं मिलता क्रिएशन का और एक नए सुनने की जो मज़ा आता है और जो एक नया हिट होता है गाना वैसा पुराना तो हो नहीं सकता क्योंकि पुराना तो जो है वो गोल्ड हो चुका है इतना कल्ट म्यूज़िक है हमारा उनको छेड़ना भी नहीं चाहिए मुझे लगता है और ये बहुत एक अच्छा अटेम्प्ट है कि नए म्यूज़िक को इन लोग प्रोत्साहन देंगे और इमरान कुरैशी जी का नए म्यूज़िक को और नए कलाकारों को बढ़ावा देंगे बहुत अच्छी बात है सर जैसे कि नए एंटरप्रेन्योर आने से आपको लगता है इंडस्ट्री को बहुत फ़ायदा होगा जिस तरह से इमरान कुरैशी जी ने ये प्रोडक्शन हाउस स्टार्ट करके आपको लगता है इंडस्ट्री को बहुत फ़ायदा होगा म्यूज़िकली देखिए म्यूज़िकली डेफिनेटली फ़ायदा होगा उसकी सीधा कहना यही है कि नए कलाकारों को नए गानों को और नए कॉम्पोजिशन को रिकॉर्ड करेंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे और जो भी कलाकार इसमें कंपोज करेगा या गाएगा उसको एक अच्छा स्टार्ट मिलता है एक अच्छा अच्छी शुरुआत मिल जाती है और गाना अगर हिट हो जाए तो आप जानते हैं आजकल यूट्यूब से बहुत अच्छी जनरेशन होती है रॉयल्टीज़ की और अच्छा पैसा मिल जाता है तो ये बहुत ही प्रॉफिटेबल मूव भी है तो आई एम श्योर दिस विल वर्क वेरी वेल सर आज बहुत ही हिस्टोरिक डिसीजन लिया गया हाँ पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है 370 आर्टिकल जी ये तो कमाल ही कर दिया मोदी गवर्नमेंट को बहुत बहुत मुबारक और हमारे होम मिनिस्टर को भी बहुत बहुत मुबारक बात की उन्होंने इतना बड़ा कदम एक झटके में ले लिया और ये एक झटके में ले लिया इसीलिए ये हो गया वरना ये होता नहीं तो डिबेट चलती रहती है हम देखते रहते हैं और अपोजिशन भी यही बोलती है कि इस पर डिबेट करना चाहिए था मगर बहुत अच्छा हुआ ये सीधा एक स्टेप लिया इससे कश्मीर के जो लोग हैं उनको कामगार रोज़गार मिलेगा काम होंगे वहाँ पे और बहुत फ़ायदा होगा और देखेगा आस्ते आस्ते टेररिज्म गायब हो जाएगा हिंदुस्तान से तो पहले बात तो ये कि आप म्यूज़िक से कनेक्टेड हो तो आपको बहुत बहुत बधाई हो थैंक यू सो मच प्लस इमरान दिस इज़ एंड यू हैव कम विथ दिस म्यूज़िक लेबल इन बॉक्स म्यूज़िक एंड गॉड ब्लेस यू मेरी तरफ से बहुत बहुत दुआएं और बहुत बहुत शुभकामनाएं और मैंने सुना कि एक आपकी फिल्म भी अभी फ्लोर पे है ना अभी yes, एक yes. फिल्म फ्लोर पे डेड ने की है ना yes. उसका म्यूज़िक भी कर रहे हैं आप नहीं मैं नहीं कर रहा हूँ ओके ओके तो वो भी इस पे ही आएगा म्यूज़िक yes. इसी पे रिलीज़ करेंगे होपफुली तो उस फिल्म के लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं और ये जो अभी एक सुनामी आई है ना पारुल एंड म्यूज़िक लेबल्स की और उसमें मुझे जितने भी लेबल्स अभी मैंने देखे सब एक से एक बढ़कर सब लोग अच्छे अच्छे आ रहे हैं प्लस ये हमारे राजस्थान के हैं करेक्ट ना साउथ के हैं डैड आपके हैं शायद ये डैड इज़ फ्रॉम राजस्थान तो इनको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं एंड इन बॉक्स एक तो आपका लोगो बहुत अच्छा लगा मुझे इन बॉक्स म्यूज़िक करके बिल्कुल डिफरेंट हटके है वो एंड तो व्हाट यू हैव डन टिल नाउ अभी तक वी हैव मेड लाइक
सोल म्यूज़िक, लाइक आई सेड बिफोर कि हम लोगों को सोल म्यूज़िक बनाने कंपनी में, वेर मेलेडी सुन के टच हो जाए इंसान, नॉट जस्ट के कमर्शियल हो. हाँ, कमर्शियल, दैट्स माय रोमांटिक म्यूज़िक. रोमांटिक म्यूज़िक, ओके ओके ओके. तो रोमांटिक नेवर डाइज आइटम आइटम नंबर आते हैं और फिल्म के साथ चलते हैं फिर चले जाते हैं. ट्रू. लेकिन रोमांस जो है वो लाइफ लॉन्ग चलता है. जैसे रीजनल्स हैं, रीजनल्स हैं जो माता के भजन है या नाथ है, ये लाइक, हाँ, डिवोशनल, सब लाइफ लॉन्ग चलते हैं. तो रोमांटिक म्यूज़िक भी ऐसा है कि वो हमेशा, जब तक दुनिया है और उसमें अच्छा म्यूज़िक आ जाए, फिर आप जैसा यंग लड़का उसको कंपोज करे, तो फिर वो तो लाइफ लॉन्ग रहना ही रहना है. yes. है ना. एंड द मीडिया भी, डिजिटल प्लेटफॉर्म इतना तगड़ा हो गया है कि आपकी हर चीज़, मतलब आपको भी संभालने की ज़रूरत नहीं, वो डिजिटल मीडिया खुद संभालता है और आपको पूरी ज़िंदगी भर ज़िंदगी आपको ज़िंदा रखती है. थैंक यू सो मच. हाय बॉयज. हाँ जी, हम लोग पिके हो जाएंगे, आपको खा जाएंगे. ये सर इस तरफ. यो म्यूजिक के इनॉग्रल फंक्शन में क्या कहना चाहेंगे, क्या विशेष देना चाहेंगे इमरान को और साजिद जी को? सबसे पहले तो साजिद हमारी फैमिली है, तो इमरान भी हमारा बेटा ही है, और इमरान इतनी मेहनत कर रहा है, देख के बहुत खुशी हुई कि इसने खुद ने इतना 1.5 साल से इतना अच्छा बना लिया. तो इमरान को कॉन्ग्रेचुलेशन और साजिद की पूरी फैमिली को कॉन्ग्रेचुलेशन. म्यूजिक का जो भी सिनेरियो है, आप क्या कहना चाहेंगे उसके लिए? इंडिपेंडेंट म्यूजिक इज बीइंग प्रमोटेड, जैसे बॉक्स म्यूजिक भी अभी लॉन्च हुआ है, इंडिपेंडेंट म्यूजिक ऑल ओवर द वर्ल्ड से रिलीज करने वाले, सो आप क्या कहना चाहेंगे? म्यूजिक बहुत, वैसे भी म्यूजिक बहुत बड़ा मार्केट है, तो जो इमरान ने चुना है वो बेस्ट डिवीज़न है, तो वैसे भी मतलब सक्सेस 100% मिलना है इमरान को. थैंक यू. ओके सर, एज अ म्यूजिशियन नया प्लेटफॉर्म आ रहा है इनबॉक्स म्यूजिक, क्या कहना चाहेंगे सर उस बारे में? कितनी खुशी होती है जब इस तरह का नया प्लेटफॉर्म आता है म्यूजिक के लिए स्पेशली? डेफिनेटली बहुत खुशी की बात है, खासकर मेरे बहुत ही अजीज़ इमरान कुरैशी साहब, वो जो भी करते हैं बहुत लाइविश, बहुत बड़ा करते हैं, और इसका मुझे बहुत यकीन है कि इनबॉक्स म्यूज़िक जो लॉन्च होने जा रहा है, ये बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म है, जितने भी सिंगर्स हैं, म्यूजिशंस हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है. और मैं तहे दिल से इमरान भाई को बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं, और साथ ही मुझे लगता है कि हम जितने भी सिंगर्स और इस म्यूज़िक से जुड़े लोगों के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म, बहुत खुशी की बात है. सर ये भी कहा जा रहा है कि वो लोग नए आर्टिस्ट को और ओरिजिनल म्यूजिक पे ज़्यादा काम करेंगे, तो सर ये कितनी खुशी की बात है? नहीं बिल्कुल, जिस तरह से आजकल म्यूज़िक ज़्यादातर ओरिजिनल म्यूज़िक से लोग दूर होते जा रहे हैं, मुझे लगता है पुराने म्यूज़िक में जो बात थी वो लोग उसी को रिपीट कर रहे हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है. मैं चाहता हूँ कि ओरिजिनल म्यूज़िक हमेशा आना चाहिए, क्योंकि ओरिजिनल ओरिजिनल होता है. मैंने आज तक मुझे लगता है जब भी किसी म्यूज़िक की बात की है तो ओरिजिनल म्यूज़िक को ही हमेशा मैंने रिकॉर्ड किया है, और मुझे लगता है ये बहुत अच्छी बात है जब लोग ओरिजिनल म्यूज़िक की बात करते हैं, और ये मेरा मतलब पूरी तरह से उनके मैं साथ हूँ. और इनबॉक्स म्यूज़िक मैं चाहता हूँ कि एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बने सब म्यूजिशंस के लिए. थैंक यू सो मच.